यदि गले में खराश और कफ हो रहा है तो नीम के पत्तों को डंठल सहित अच्छी तरह से धो लें और 3 ग्लास पानी में उबाल लें। जब अच्छी तरह से उबल जाए तो इसे बंद कर दें। 1 ग्लास पानी लें, उसमें आधा छोटा चम्मच खाने वाला या व्रत वाला नमक डालकर सुबह, दोपहर और शाम इस पानी से गॉर्गल करें। लगातार कई दिन ये उपाय करने से गले की खराश और कफ से छुटकारा मिलेगा।